हेलो दोस्तों, क्या आप भी सिल्वर ज्वेलरी के दीवाने हैं? तो आज के ये डिजाइन्स सिर्फ आपके लिए हैं। जरा गौर से देखिए ये नए और ट्रेंडी पैटर्न्स। कोई डिजाइन बिल्कुल मॉडर्न है जो ऑफिस या कैजुअल आउटफिट्स के साथ बहुत खूबसूरत लगेगा, और कोई डिजाइन में थोड़ा पारंपरिक टच है जो फेस्टिवल्स के लिए बेस्ट है। ये बैंगल्स लाइट वेट हैं और रोजाना पहनने के लिए भी बढ़िया है। आपको इनमें से सबसे प्यारा कौन सा डिजाइन लगा? कमेंट्स में जरूर बताना। और हाँ, ऐसे ही रोजाना नए ज्वेलरी अपडेट्स के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं कल एक और नए कलेक्शन के साथ।